अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। हम बात करते हैं सिरप तूत्स्या प्लस मलट्ठी के बारे में। कंपोजिशन की बात की जाए तो तूत्स्या सिरप में मोरिसिंग्रा 1000 mg शामिल है। अगर यूज़ के बारे में बात की जाए तो गले के दर्द, वर्म और ख़राश में मुफीद है। आवाज़ बैठ जाने, गले के गदूद बढ़ जाने की शिकायत में मुफीद है। खनाक के अमराज में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर प्राइस के बारे में बात की जाए तो पाकिस्तान में इसकी प्राइस RS 140 रुपये है। फोकस एंड रूल्स हेल्थ केयर फार्मा इस सिरप को तैयार करती है। इस्तेमाल के बारे में बात की जाए तो बड़ों के लिए 2 चाय के चम्मच दिन में 3 से 4 दफ़ा इस्तेमाल किया जा सकता है। बच्चों के लिए 1 चाय का चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल करें। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक फॉलो ज़रूर कीजिए। शुक्रिया।